नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। तो आज का करंट अफेयर डोज है 3 ग्रीको रोमन भारतीय पहलवानों ने जीते कुश्ती में कांस्य पदक। 19 अप्रैल 2022 को एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप के पहले दिन सुनील कुमार सहित भारत के पहलवानों ने कांस्य पदक जीते हैं। यह दूसरी बार है कि जब सुनील ने एशियाई चैंपियनशिप के पोडियम में फिनिश हासिल किया है और उन्होंने पहली बार 2020 के संस्करण में 87 किलोग्राम वर्ग में खिताब जीता था। 55 किलोग्राम वर्ग की प्रतियोगिता में अर्जुन हलकुर्की ने दावाबंदी मुंख एडिर्न को हराकर कांस्य पदक जीता है। तो याद रखिएगा, 3 ग्रीको रोमन भारतीय पहलवानों ने जीते कुश्ती में कांस्य पदक और 19 अप्रैल 2022 को एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में पहले दिन सुनील कुमार ने कांस्य पदक जीत लिया है। तो ये आज का करंट अफेयर डोज है। ऐसे ही करंट अफेयर डोज के